अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या मसला था आपका सर जी? गाड़ी की चाबी गुम हो गई है। शाम 6 बजे से खड़े हुए हैं, तंग हो रहे हैं। अभी ये नंबर लिया आपका नेट से, जी तो देखते हैं क्या करते हैं। आप बनती है चाबी, आज नहीं बनती। सही हम जी। लोग खड़े हुए हैं, 3 घंटे से वेट कर रहे हैं जी कि अभी हमारा मसला हल हो जाए। इंशाल्लाह अभी आपकी चाबी गुम जाएगी। अभी मैं बना रहा था। ये जी इनका ताला है, कल्टस गाड़ी है, इसकी चाबी गुम गई है जी। तो अब हम चाबी ताले से तैयार करते हैं, फिर हम आपको तैयार करके दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। तो ये हमारी मैनुअल तौर पे चाबी कटिंग हो गई है, हम आपको लगा के चेक करवाते हैं, फिर इसको प्रोग्राम भी करते हैं। ये मैनुअल कटिंग हो गई हमारी चाबी की। ये हमने ऑलरेडी टूल लगा के रखा हुआ है अपना। ये स्विच पे चाबी लगाई, ये सिक्योरिटी की लाइट, फिर ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਪਠਾਨ ਦਾ ਘਰ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਉਹ ਇਹ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ। तो ਉਹਨੇ यहाँ ਕਹਿਣਾ ਆਇਆ ਸੂਟਾ ਲਾਈਏ, ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਆਇਆ ਕੋਈ ਮਸਲਾ तो हमारी चाबी ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਪਠਾਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਦੇ ਜੰਪਲ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਇੰਜ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। देखिए हमारी लाइट ब्लिंक कर रही है चाबी वाली। तो ये इसकी एक चाबी प्रोग्राम हो चुकी है जी। आफ्टर करनी तो यस, नहीं तो बैक कर दें। ये देखिए प्रोग्रामिंग सक्सेस। अब इसकी सिक्योरिटी लाइट नहीं आ रही, तो करते हैं गाड़ी स्टार्ट।